चलिए दोस्तों, आज हम जानते हैं कि एक कंटेनर में टोटल कितने कार्टून आते हैं लेस और कुरकुरे के। हमारे गोदाम पर हर 3 दिन में उतरता है एक ऐसा तूफानी कंटेनर जिसमें भरे होते हैं लगभग 500 से 550 कार्टून, सभी फ्लेवर्स और साइज में। कंटेनर देखकर एक बार तो टीम का मन भारी हो जाता है, लेकिन फिर हम सब मिलकर पूरी ताकत से काम में जुट जाते हैं और इसे सिर्फ 1.5 घंटे में खाली करके सारे स्टॉक को अलग अलग छांट कर लगा देते हैं। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए। और हाँ, नेक्स्ट वीडियो किस चीज के ऊपर चाहिए यह भी कमेंट कीजिए और लाइक, कमेंट और फॉलो करना ना भूलें।